Hello, my dear learners. Welcome to NIOS Senior Secondary Classes. Myself, Neha Keshavani, SCO Chemistry. Today, we are going to discuss one of the chapter from senior secondary level, that is solutions. So, let's just discuss about the topics which we will going to discuss today, one by one. So, objectives of this chapters are, number one, types of mixtures and types of solutions. So, firstly, we are going to discuss about types of mixtures and types of solution. Next, we are going to discuss about concentration, like dilute and concentrated solutions. Next, we are going to discuss about solubility and its factors. Then next, molarity, dilution and mass percentage. And lastly, we are going to discuss about polarity. So, polarity is basically of two types. One of the solution is polar and another one is non-polar. So, in this topic, we are going to discuss about polar and non-polar solvents. And lastly, we are going to discuss about some numerical problems. See, learners, in this chapter, basically two kinds of questions were asked. Number one is theoretical part and number two is numerical part. So, theory part se bhi question aate hain, numerical part se bhi question aate hain. And for containing numerical part ko karne ke liye aapko basically formulas aapko pata hone chahiye. If you know the formulas, you just simply put the formula and aap easily is chapter ke questions ko kar sakoge. So, let's just discuss about our first topic, that is mixtures. So, we just review our definition of mixtures. So, what are mixtures? Let's just discuss about mixtures. A combination of two or more substances that do not combine chemically but remain the same individual substances can be separated by physical means. So, दो या दो से ज्यादा चीजों का मिक्सचर, एक ऐसा मिक्सचर जो फिजिकल मिक्सचर हो, दैट मीन्स फिजिकली वी कैन कंबाइन बट नॉट केमिकली. केमिकली मीनिंग इज अ डिफरेंट थिंग. केमिकल मीनिंग में अगर किसी चीज को अगर हम कंपोजिशन बनाते हैं, ऑन दैट केस उसका जो प्रॉपर्टीज है दैट विल टोटली चेंज. बट यहां पर हमें प्रॉपर्टीज को चेंज नहीं करना है, हमें करना क्या है कि दो सब्सटेंस को लेना है, उसके बाद उनको मिक्स करना है फिजिकली. ओके, सो ऑन दैट केस वील कॉल्ड एज सोल्यूशंस. For example, if you see the example, there are two types of mixtures. Number one is heterogeneous mixture and number two is homogeneous mixture. Now, there are two terms, heterogeneous and homogeneous. What does mean? Inka matlab kya hota hai? Hetero means different, homo means same and genus is called mixture. So, अगर different kind of mixtures form हो रहे हैं, यानी हम easily उसको identify कर सकते हैं two substances को after the mixing, we just identify which one is solute and which one is the solvent. We simply identified. On that case, we'll see कि ये जो है कैसा mixture है, कि heterogeneous mixture है, यानी कि completely distribution नहीं हो रहा है. And on the homogeneous case, what will happen? Both the solute and solvent equally distributed. On that case, we will say that this is the homogeneous mixture. For example, let us discuss about one by one. The heterogeneous mixture is like oil and water. As you can see on your screen, there is a picture. जहाँ पर क्या हो रहा है कि पानी में हम ऑयल को डाल रहे हैं. आपने कभी घर में भी करके देखा होगा कि अगर हम पानी ले, एक ग्लास, वन ग्लास ऑफ वाटर वील टेक, और उसमें अगर हम ऑयल को डालें, हम कितना भी उसको शेक करें वो मिक्स नहीं होता प्रॉपरली. तो ऑयल जो होता है, इट इज लाइटर देन वाटर. तो वो क्या करता है, ऑयल को जब हम पोर करते हैं वाटर में, तो वो अबव दी सरफेस वो क्या होने लगता है, फ्लोट होने लगता है. व्हाई दिस विल हैपन? बिकॉज ऑयल इज लाइटर देन वाटर, सो दैट इज व्हाई उसकी सरफेस पर वो क्या करता है, फ्लोट करने लगता है. एंड दिस इज नॉट कंप्लीटली मिक्स, सो दैट इज व्हाई वी विल से दैट दिस इज कॉल्ड होमोजीनस मिक्सचर. नेक्स्ट हमारा है हेटरोजीनस का एग्जाम्पल. फॉर एग्जाम्पल, साल्ट इन वाटर और शुगर इन वाटर. जब भी हम कोई सॉल्यूशन बनाते हैं घर में, लाइक अगर साल्ट इन वाटर एंड शुगर इन वाटर, ऑन दैट केस व्हाट वी डू, हम एक चम्मच शुगर लेते हैं और उसको वन ग्लास ऑफ वाटर में अगर डालते हैं, देन वी मिक्स इट, देन शुगर का जो पार्टिकल होता है
उसकी कंसेंट्रेशन पूरे वाटर में सेम होगी. व्हाई दिस विल हैपन? बिकॉज शुगर इज कंप्लीटली डिजोल्व इन वाटर, सो द कंसेंट्रेशन इज इक्वल ऑन इन द ऑल ऑफ द सॉल्यूशन. तो यहां पर आप पिक्चर में देख पा रहे होंगे कि सॉल्ट को जैसे ही हमने पानी में डाला तो व्हाट इज सॉल्ट? NaCl, सिंपली सोडियम क्लोराइड है. सोडियम आयन और क्लोरीन आयन होते हैं उनमें. तो क्या करता है ये वाटर के साथ, जो कि H2O है, जो हाइड्रोजन आयन एंड हाइड्रोक्साइड आयन देता है, उसके साथ कंप्लीटली मिक्स हो जाता है. सो दैट इज व्हाई वी विल से दैट दिस इज होमोजेनस मिक्सचर. नेक्स्ट इज हेटरोजेनस मिक्सचर. तो हेटरोजेनस का मीनिंग क्या होता है, लेट जस्ट डिस्कस. सो हेट्रो मीन्स व्हाट? डिफरेंट. ओके, हेट्रो का मतलब क्या होता है? डिफरेंट. सो इट कंसिस्ट ऑफ विजिबली डिफरेंट सब्सटेंसेस और फेजेस लाइक सॉलिड, लिक्विड और गैस. तो इस सॉल्यूशन को हम देख करके इजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि विच वन इज इन गैशियस स्टेट, विच वन इज इन लिक्विड स्टेट एंड विच वन इज इन द सॉलिड स्टेट. तो हम इजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं सब्सटेंसेस को, वेदर इट इज सॉल्यूट और सॉल्वेंट. एंड क्या है? कैन बी सेपरेटेड बाय फिल्टरिंग. तो हेटरोजेनस मिक्सचर को हम इजिली विद द हेल्प ऑफ फिल्टर वी कैन इजिली सेपरेट इट आउट. फॉर एग्जाम्पल, इफ वी टेक द सॉल्यूशन ऑफ सैंड इन टू वॉटर. सैंड यानी कि मिट्टी जो होता है, जो बालू होता है, उसको अगर हम पानी के अंदर डालें एंड वी कैन स्टीयर इट, आफ्टर दैट वी फिल्टर इट. फिल्टर पेपर की हेल्प से अगर हम उसको फिल्टर करते हैं तो हम क्या देखते हैं कि दो चीजें हमें मिलती हैं. एक तो फिल्ट्रेट मिलता है और एक वो पार्ट होता है जिसको हम फिल्टर पेपर के ऊपर हमें मिलता है, उसको हम रेसिड्यू कहते हैं. एंड रेसिड्यू इज टोटली कलेक्टेड फ्रॉम द सॉल्यूशन. तो इन दोनों को हम इजिली सेपरेट कर सकते हैं. ऑन दैट केस वी कैन से दैट दिस इज अ हेटरोजेनस मिक्सचर. यानी कि सैंड जो है वॉटर में कैसा मिक्सचर है? हेटरोजेनस मिक्सचर है. सो हेटरोजेनस केस में वी कैन बी सेपरेटेड बाय फिल्टरिंग. और क्या है? लेट जस्ट डिस्कस. सो इफ यू सी द एग्जांपल, यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन देयर इज अ बोल. उस बोल में आप देख पा रहे होगे डिफरेंट काइंड्स ऑफ फ्रूट्स आर देयर. चेरीज हैं, एप्पल्स हैं, ठीक है, ग्रेप्स हैं, ब्लैक ग्रेप्स. तो इन सभी को हम इजिली आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं विच वन इज द सब्सटेंस. तो कौन कौन से सब्सटेंस इसमें हम इजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, इजिली देखकर पता लगा सकते हैं कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ सब्सटेंसेज हैं इनमें और दे आर नॉट इक्वली मिक्सड. मतलब हम इजिली उसको आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं. ऑन दैट केस वी कैन से दैट दिस इज द हेटरोजेनस मिक्सचर. सो लेट अस डिस्कस अबाउट होमोजेनस मिक्सचर. सो होमो मीन्स व्हाट? होमो मीन्स सेम. एज वी डिस्कस अर्लियर, हेट्रो मीन्स डिफरेंट एंड होमो मीन्स सेम. सो इन दैट केस व्हाट विल हैपन? होमो हैज द सेम यूनिफॉर्म अपीयरेंस एंड कंपोजिशन थ्रू आउट, मेंटेन वन फेज, सॉलिड, लिक्विड और गैस. सो होमोजेनस मिक्सचर के केस में फेजेस जो भी होंगी, चाहे सोल्यूट की हो, सॉल्वेंट की हो, बोथ आर प्रेजेंट इन द सेम फेज. ओके, और आफ्टर मेकिंग द सॉल्यूशन सेम फेज में बनेंगे हमारे और उनकी जो कंपोजिशन होगी वो एकदम सेम होगी. यानी कि अगर हमने वन टेबल स्पून ऑफ सॉल्ट लिया है, उसको वन ग्लास ऑफ वाटर में अगर हम मिक्स कर रहे हैं, तो अगर हम उस ग्लास ऑफ वाटर सोल्यूशन को अगर डिफरेंट पार्ट में डिवाइड कर दें, टू पार्ट या थ्री पार्ट में, तभी भी जो सॉल्ट की कंसेंट्रेशन एक ग्लास में होगी वो बाकी के दो ग्लासेस में भी उनकी कंसेंट्रेशन होगी. या फिर एक ड्रॉप वाटर भी अगर हम उसमें से उठाते हैं, निकालते हैं विद द हेल्प ऑफ स्पून, तो उसकी जितनी कंसेंट्रेशन उस पर्टिकुलर ड्रॉप में होगी सॉल्ट की, वही पूरे होल सॉल्यूशन में होगी. दैट मीन्स सॉल्ट का डिस्ट्रीब्यूशन वाटर में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो गया है. सो दैट इज व्हाई वी कैन से दैट द कंसेंट्रेशन इज इक्वल इन ईच एंड एवरी पार्ट ऑफ द सॉल्यूशन. नेक्स्ट, कॉमनली रिफर टू एज सॉल्यूशन. तो जो होमोजेनस सॉल्यूशन होता है उसी को हम कहते हैं कि वो क्या हमारा सॉल्यूशन कहलाता है. हेटरोजेनस मिक्सचर को हम सॉल्यूशन तो कहते हैं बट वहां पर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता है. फॉर एग्जाम्पल, सॉल्ट इन वॉटर. ओके, एज वी डिस्कस अर्लियर, सॉल्ट इन वॉटर इज द बेस्ट एग्जाम्पल फॉर होमोजेनस सॉल्यूशन. उसके अलावा और भी हैं, शुगर इन वॉटर और डिफरेंट टाइप्स ऑफ पोलर सॉल्वेंट. पोलर को अगर हम पोलर में डिसॉल्व कर रहे हैं, नॉन पोलर सॉल्वेंट को नॉन पोलर में डिसॉल्व कर रहे हैं, ऑन दैट केस
this is also an example of homogeneous solution. So let us discuss our next topic. Our next topic is solution. अभी तक जो हम डिस्कस कर रहे थे वो मिक्सचर के बारे में डिस्कस कर रहे थे. मिक्सचर में भी जो हमारा सोल्यूशन है वो कितने टाइप का होता है, हेटेरोजेनियस एंड होमोजेनियस मिक्सचर. नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट सोल्यूशंस. सो व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ सोल्यूशन? अ मिक्सचर ऑफ टू और मोर सब्सटेंसेस दैट इज आइडेंटिकल थ्रू आउट होमोजेनियस. So, हमारा ट्रू सोल्यूशन जो है वो होमोजेनियस सोल्यूशन ही होता है. और ट्रू सोल्यूशन इज कॉल्ड होमोजेनियस सोल्यूशन एंड आइडेंटिकल थ्रू आउट द सोल्यूशन. दैट मीन्स द कंसेंट्रेशन इज ऑलवेज इक्वल इन ईच एंड एवरी पार्ट ऑफ द सोल्यूशन. नेक्स्ट, कैन बी फिजिकली सेपरेटेड. फिजिकली सेपरेट करने का मतलब क्या है कि वी यूज फिजिकल मेथड फॉर सेपरेटिंग सोल्यूट एंड सॉल्वेंट. फॉर एग्जाम्पल बाई हीटिंग. ओके, हम उसको हीट करते हैं. तो आप घरों में अगर देख रहे होगे तो घर में अगर हम क्या करते हैं कि साल्ट एंड वाटर को अगर हम मिक्स करते हैं, मिक्स करने के बाद हम उसको हीट करेंगे तो वाटर जो होगा वो इवेपोरेट होकर के वहां से निकल जाएगा और एट द लास्ट क्या बचेगा हमें, पॉट जिस भी कंटेनर में उसको हीट कर रहे हैं उस कंटेनर में हमें सॉल्ट मिलता है. तो वी कैन इजिली सेपरेटेड आउट विद द हेल्प ऑफ फिजिकल मेथड. साल्ट वाटर इज कंसीडर्ड एज सोल्यूशन, हाउ कैन इट बी फिजिकली सेपरेटेड? सो हाउ कैन इट बी इजिली सेपरेटेड? कंपोज ऑफ सोल्यूट एंड सॉल्वेंट्स. तो जो साल्ट वाटर है उसमें दो चीजें हैं, किसी भी सोल्यूशन में दो चीजें होती हैं, वन इज सोल्यूट अनदर वन इज सॉल्वेंट. अब कई बार हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि जो हमारा सोल्यूट है वो जो होगा वो हमेशा सॉलिड स्टेट में होगा, सॉल्वेंट जो होगा वो हमेशा लिक्विड स्टेट में होगा. दिस इज नॉट करेक्ट. एक्चुअली जिसकी कंसेंट्रेशन ज्यादा होगी दैट इज कॉल्ड सॉल्वेंट और जिसकी कंसेंट्रेशन कम होगी उसे हम क्या कहेंगे, सोल्यूट कहेंगे. वीदर इट इज इन सॉलिड स्टेट, गैसियस स्टेट और लिक्विड स्टेट. तो गैसियस स्टेट या लिक्विड स्टेट से हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कि विच वन इज सोल्यूट एंड विच वन इज द सॉल्वेंट. By the composition, we can identify which one is solute and which one is the solvent. The concentration, lower concentration once is called solute and higher concentration once is called solvent. Always remember. So, for example, the substance being dissolved, जिसको भी हम dissolve करते हैं उसको हम क्या कहते हैं, solute कहते हैं. For example, जिसकी concentration कम होगी उसे हम हमेशा solute कहेंगे. यहां पर क्या है, आइस टी मिक्स इज कॉल्ड सोल्यूट. एंड सॉल्वेंट की अगर हम बात करें, द सब्सटेंस दैट डिजोल्व द सोल्यूट, वो सब्सटेंस जिसमें सोल्यूट को डिजोल्व किया जा रहा है उसे हम क्या कहेंगे, सॉल्वेंट कहेंगे. यहां ऑन द अदर हैंड वी कैन से दैट हुज कंसेंट्रेशन इज हायर दैट इज कॉल्ड सॉल्वेंट. ओके, सो यहां पर हम इस केस में हम ले रहे हैं वॉटर. तो आफ्टर मिक्सिंग दिस वट वी गेट आइस टी. ओके, दिस इज कॉल्ड सोल्यूशन. तो सॉल्वेंट हमारा यहां पर क्या है, सोल्यूट इज आइस्ड टी एंड वॉटर इज द सॉल्वेंट एंड विल गेट आइस टी दैट इज कॉल्ड सोल्यूशन. ओके, फॉर एग्जाम्पल यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन, टी इज द एग्जाम्पल. ओके, तो टी बनाते कैसे हम, टी में टी बनाने के वक्त हमें दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती है, वन इज सॉल्वेंट अनदर वन इज सोल्यूट. तो जो टी के जो पार्टिकल्स है दैट इज कॉल्ड सोल्यूट बिकॉज उसकी कंसेंट्रेशन कम होती है. एंड फॉर मेकिंग द टी विल टेक वॉटर. ओके, तो वॉटर के केस में क्या होता है, वॉटर की कंसेंट्रेशन हमेशा क्या होती है, टी से ज्यादा होती है, बहुत ज्यादा होती है. तो वील से दैट कि वॉटर इज सॉल्वेंट इन दिस केस. सो मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड. The solvent is the largest part of the solution and the solute is the small part of the solution. So as I said earlier, ki we can't identify solute and solvent with the help of its state. State se hum identify nahi kar sakte hain ki agar hum ye keh le ki solid hai, liquid hai, gas hai. अगर वो liquid aur gas hai to hum kehte hain ki usko solute hai aur solid hai to hum kehte hain ki solvent hai. That does not mean the concentration
ये हेल्प से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं विच वन इज द सोल्यूट एंड विच वन इज द सॉल्वेंट. तो जिसकी कंसेंट्रेशन कम होगी उसे हम क्या कहेंगे, सोल्यूट कहेंगे, एंड हूज कंसेंट्रेशन इज मोर विल कॉल्ड एज सॉल्वेंट. ओके, फॉर एग्जाम्पल यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन, यहां आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, दिस इज सोल्यूट एंड बिकॉज आप देख रहे होंगे वील टेक अ ड्रॉपर इन दिस केस. तो ड्रॉपर में जो हमारा सोल्यूशन है, या हम कह सकते हैं कि कोई पर्टिकुलर लिक्विड है, ठीक है, वो ड्रॉपर में है, तो ड्रॉपर में उसका अमाउंट छोटा होगा, कम होगा. एंड यहां पर बॉटल में हमने सॉल्वेंट लिया है. व्हाई वी कॉल्ड एज सॉल्वेंट, बिकॉज आप अगर कंपेयर करो तो ड्रॉपर के अंदर जो लिक्विड होगा उसकी क्वांटिटी बहुत कम होगी इन द कंपेरिजन ऑफ दिस बॉटल. तो बॉटल के अंदर जो लिक्विड है वो ज्यादा है. एंड सोल्यूट एंड सॉल्वेंट, इन दिस केस सोल्यूट एंड सॉल्वेंट बोथ आर इन द लिक्विड स्टेट, दोनों ही लिक्विड स्टेट में है, बट उनके जो कंपोजिशन है, विद द हेल्प ऑफ देयर कंपोजिशन वी कैन आइडेंटिफाई विच वन इज द सोल्यूट एंड विच वन इज द सॉल्वेंट. एंड आफ्टर मिक्सिंग दिस, दिस इज कॉल्ड सोल्यूशन एंड दिस प्रोसेस इज कॉल्ड सॉल्वेशन. सॉल्वेशन मीन्स किसी भी पर्टिकुलर चीज को लेकर जब हम वॉटर में मिक्स करते हैं, देन वी विल कॉल्ड एज सॉल्वेशन. दिस प्रोसेस इज कॉल्ड सॉल्वेशन एंड द प्रोडक्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर प्रोसेस इज कॉल्ड सोल्यूशन. तो सोल्यूट एंड सॉल्वेंट दो चीजें हमें मिलेंगी, इससे हम लोगों ने जाना. वी फॉर मेकिंग द सोल्यूशन वी हैव टू थिंग्स, व्हाट, वन इज सोल्यूट, अनदर वन इज सॉल्वेंट. और सोल्यूट की क्वांटिटी हमेशा क्या होनी चाहिए, कम होनी चाहिए एज कंपेयर टू सॉल्वेंट. सो दिस प्रोसेस इज कॉल्ड सॉल्वेशन. मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड. सो लेट जस्ट डिस्कस अबाउट डिफरेंट टाइप ऑफ solution. So what are the different types of solution? See, with the help of state we can identify different kinds of solutions. liquid mein milkar ke ek alag tarah ka solution banata hai, liquid gas ke sath ek alag tarah ka solution banata hai. Agar gas ko hum solid mein mix kare to wo alag tarah ka solution banata hai. To different solute and solvent ki help se hum different kinds of solution we'll make. Okay, for example fog ki agar hum baat kare, तो फॉग या मिस्ट में किस तरह का सोल्यूशन बनता है, जो हम लोग परफ्यूम यूज करते हैं वो किस तरह का सोल्यूशन है, एंड किसी भी सॉल्वेंट में अगर हम साल्ट या शुगर को डालते हैं तो वो किस तरह का मिक्सचर है. सो विद द हेल्प ऑफ इट्स पोजीशन और इट्स स्टेट वी कैन आइडेंटिफाई डिफरेंट काइंड्स ऑफ सॉल्वेंट सोल्यूशन. सो अगर हम गैस सोल्यूशन की बात करें, गैस सोल्यूशन में है क्या, गैस सोल्यूशन में दो चीजें हैं, यहां अगेन दो चीजें हैं, वन इज सोल्यूट, another वन इज सॉल्वेंट. ओके, तो यहां पर भी दो चीजें हैं. अब सोल्यूट एंड सॉल्वेंट को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे हम, विद द हेल्प ऑफ इट्स कंपोजिशन. सपोज यहां पर हमने 20% सोल्यूट लिया है और सॉल्वेंट क्या है हमारा, बाकी का 80%. तो यहां पर आप देख पा रहे हो कि कंपोजिशन सोल्यूट की कम है और सॉल्वेंट की ज्यादा है, इसीलिए हम एक पर्टिकुलर पार्ट को हम क्या कह रहे हैं, सोल्यूट कह रहे हैं, अनदर पार्ट इज सॉल्वेंट. ओके, so for example air is a mixture of oxygen, nitrogen and other gaseous part. ठीक है, तो जो air होती है उसमें बहुत सारी gases का composition होता है, but इनमें जिस gas का amount सबसे ज्यादा होगा उसे हम solvent कहेंगे, बाकी जो होंगे वो हमारे क्या होंगे, solute होंगे, क्योंकि उनका composition जो है वो क्या है, बहुत कम है. okay, for example for this we can say that the example of air, nitrogen कितनी होती है, 78% होती है, और oxygen कितनी होती है, 21% होती है, और other जो gases होती है वो 1% होती है. That means जो nitrogen है हमारी वो 78% है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, solvent, और oxygen and other जो भी हमारी gases हैं they called as solute in this case. Next example is liquid solution. Again liquid solution है, यानी कि solute and solvent दोनों की जो स्टेट होगी बोथ आर इन दी सेम स्टेट, दैट मीन्स इन दी लिक्विड स्टेट. फॉर एग्जाम्पल इफ वी टॉक अबाउट द एग्जाम्पल इज डिफरेंट काइंड्स ऑफ ड्रिंक्स. ठीक है, तो डिफरेंट काइंड्स ऑफ ड्रिंक्स में जैसे कि मिक्सचर ऑफ वाटर, फॉर एग्जाम्पल सोडा वाटर, या फिर हम कह सकते हैं कि जो कोल्ड ड्रिंक्स हम लोग पीते हैं, डिफरेंट काइंड्स ऑफ शेक्स, दीज आर एग्जाम्पल्स ऑफ लिक्विड सोल्यूशन. Because here we can see that both the solute and solvent both are in the same liquid state. Okay?
नेक्स्ट एग्जाम्पल इज सॉलिड सोल्यूशन. सॉलिड सोल्यूशन का एग्जाम्पल है एलॉयज. एंड अलॉय के केस में होता क्या है, आप सभी को अलॉय के बारे में पता होगा, जो मेटल्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट मेटल्स हैं, अगर दो या दो से ज्यादा डिफरेंट मेटल्स को हम मिक्स करके एक पर्टिकुलर मेटल बनाते हैं, दे आर कॉल्ड एज एलॉयज. फॉर एग्जाम्पल ब्रास हो गया, स्टील हो गया, स्टेनलेस स्टील में भी बहुत सारे मेटल्स के मिक्सचर होते हैं, आयरन इज देयर, कॉपर इज देयर, टिन इज देयर. सो इन सभी को मिक्स करके स्टेनलेस स्टील को फॉर्म किया जाता है एंड इट इज कॉल्ड एज एलॉय. सो अलॉय अगेन इज अ मिक्सचर ऑफ मेटल्स एंड ऑल द मेटल्स आर इन द सॉलिड स्टेट. सो दैट इज व्हाई दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ सॉलिड सोल्यूशन. एज यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन देर इज अ एलॉय ऑफ टिन, कॉपर एंड जिंक. ओके, सो दिस इज द एग्जाम्पल फॉर सॉलिड सोल्यूशन. नेक्स्ट वी गोइंग टू डिस्कस अबाउट कंसेंट्रेशन. सी दिस टर्म, यहां से आपका कह सकते हैं कि न्यूमेरिकल पार्ट स्टार्ट हो रहा है. इफ यू कांट अंडरस्टैंड अबाउट कंसेंट्रेशन, यू कांट अंडरस्टैंड अबाउट द मोलारिटी, मोलालिटी, नॉर्मैलिटी, ये टर्म्स आपको समझ में नहीं आएंगे. सो इस चैप्टर के न्यूमेरिकल्स को करने के लिए आपको कंसेंट्रेशन समझना बहुत ही जरूरी है. सो लेट जस्ट डिस्कस अबाउट कंसेंट्रेशन. सो कंसेंट्रेशन होती क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है? द अमाउंट ऑफ सोल्यूट डिजॉल्व इन अ सॉल्वेंट एट अ गिवन टेम्परेचर. तो कोई एक पर्टिकुलर सोल्यूट को जिस भी पर्टिकुलर सॉल्वेंट में हम डिजॉल्व कर रहे हैं एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर, उसको हम क्या कहते हैं, उसकी कंसेंट्रेशन कहते हैं. सो द अमाउंट ऑफ सोल्यूट डिजॉल्व इन अ सॉल्वेंट एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर, एट अ गिवन टेम्परेचर इज कॉल्ड कंसेंट्रेशन. इसी को हम क्या कहते हैं, कंसेंट्रेशन. सो कंसेंट्रेशन को हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, हाउ वी कैन आइडेंटिफाई इट? सो इट इज डिस्क्राइब्ड एज डाइल्यूट इफ इट हैज अ लो कंसेंट्रेशन ऑन सोल्यूट डिजॉल्व. तो डाइल्यूट का मतलब क्या होता है कि पहले तो हमें बताना चाहिए कि जो सोल्यूशन है, जैसे कि मैंने बताया आपको कि सोल्यूशन कैसे बनता है, लो कंपोजिशन ऑफ सोल्यूट एंड हायर कंपोजिशन ऑफ सॉल्वेंट. अगेन देर आर टू टाइप्स ऑफ सोल्यूशन, कंसेंट्रेटेड एंड डाइल्यूट सोल्यूशन. अगर जो हमारा सॉल्वेंट है उसमें सोल्यूट की क्वांटिटी बहुत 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 कम है, ऑन दैट केस वील से दैट दिस इज डाइल्यूट सोल्यूशन. एंड अगर सोल्यूट की कंपोजिशन सॉल्वेंट के केस में ज्यादा है, सॉल्वेंट से तो नहीं ज्यादा है बट थोड़ी ज्यादा है, तो ऑन दैट केस वील से दैट दिस इज कंसेंट्रेटेड सोल्यूशन. फॉर एग्जाम्पल जब आप लैबोरेटरी में जाते हो तो आप डिफरेंट काइंड्स ऑफ एसिड या बेसिस को यूज करते हो. तो एसिड या बेसिस को जब हम फॉर्म करते हैं तो हम कैसे फॉर्म करते हैं, कभी भी वाटर को एसिड में नहीं मिक्स करते हैं, ठीक है? एसिड को वाटर में वो भी धीरे धीरे मिक्स किया जाता है. एसिड के कंटेनर में कभी भी हम वाटर को मिक्स करके उसको डाइल्यूट नहीं करते हैं. तो वाटर में हम धीरे धीरे एसिड को पोर करते हैं और पोर करके उसके मिक्सचर को हम फॉर्म करते हैं. तो जितना ज्यादा वाटर हम उस एसिड में डालते जाएंगे या एसिड को जितने ज्यादा वाटर में हम डालते जाएंगे, हम कह सकते हैं कि इसकी डाइल्यूशन बढ़ेगा. क्यों बढ़ेगा? ऑन दैट केस वाटर की क्वांटिटी बढ़ती जाएगी और एसिड की क्वांटिटी क्या होगी, घटती जाएगी. तो हम एक तरीके से उसको डाइल्यूट कर रहे हैं. तो दिस इज कॉल्ड डाइल्यूशन. तो डाइल्यूट सॉल्यूशन का मतलब क्या है कि सॉल्यूट की कंपोजिशन कंसेंट्रेशन क्या है, कम है ऑन द कंपैरिजन ऑफ सॉल्वेंट. सो वी विल से दैट दिस इज द एग्जांपल ऑफ डाइल्यूट सॉल्यूशन. और कंसेंट्रेटेड सॉल्यूशन के केस में क्या होगा, सॉल्यूट की कंपोजिशन थोड़ी ज्यादा होगी. जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, अगर हम सॉल्यूट की बात करें तो यहां पर जो सॉल्यूट है, अगर हम ब्लू वाली बॉल से अगर सॉल्यूट को डिफाइन कर रहे हैं और जो बिगर बॉल है येलो कलर की बॉल्स है उसको अगर हम सॉल्वेंट को बता रहे हैं, तो हम देख पा रहे हैं कि ब्लू बॉल्स की क्वांटिटी ज्यादा है एज कंपेयर टू येलो बॉल्स. सो वी कैन से दैट दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ डाइल्यूट सॉल्यूशन. अब कंसेंट्रेटेड सॉल्यूशन की अगर हम बात करें तो हो क्या, इट इज डिस्क्राइब एज कंसेंट्रेटेड इफ इट हैज अ हाई कंसेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट डिजॉल्व. तो अगर कंसेंट्रेशन ज्यादा होगी सॉल्यूट की एज इन द नॉर्मल कंडीशन, एज यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन, यहां पर क्या हो रहा है, दिस येलो बॉल शोइंग द सॉल्यूट क्वांटिटी,
ठीक है, इसको हम सोल्यूट से इससे डिफाइन कर रहे हैं, एंड दिस इज द सॉल्वेंट। ठीक है, हमारा सॉल्वेंट। तो आपको येलो बॉल्स ज्यादा दिख रही होंगी एज कंपेयर टू ब्लू बॉल्स, सो वी कैन से दैट हियर सोल्यूट क्वांटिटी इज मोर देन सॉल्वेंट, ज्यादा है, तो ऑन दैट केस वील से दैट दिस इज द कंसेंट्रेटेड सोल्यूशन। तो इसकी कंसेंट्रेशन क्या है, ज्यादा। जैसे कि लैबोरेटरी में हम बोलते हैं ना कंसेंट्रेटेड H2SO4, डाइल्यूट H2SO4, सो जिस भी रिएक्शन में हम रिएक्शन जब कराते हैं, तो अगर हमें माइल्ड एसिड या माइल्ड बेस चाहिए तो वील यूज डाइल्यूट एसिड और डाइल्यूट बेस, और अगर हमें स्ट्रॉन्ग एसिड या स्ट्रॉन्ग बेस चाहिए ऑन दैट केस वील यूज कंसेंट्रेटेड बेस और कंसेंट्रेटेड एसिड। सो एज यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन, आपको इस स्क्रीन पे दिख रहा होगा, दिस इज द कंसेंट्रेटेड सोल्यूशन एंड दिस इज द डाइल्यूट सोल्यूशन। तो अगर हम इसको माइक्रोस्कोप से देखें तो यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि लॉट्स ऑफ सोल्यूट इन अ स्मॉल अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट इज देयर। सो लॉट्स ऑफ सोल्यूट, फर्स्ट ऑफ ऑल दिस इज द सोल्यूशन ऑफ कॉपर सल्फेट। तो कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन है, कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन हम लोग बेसिकली लैब में बनाते कैसे है, विल टेक सम कॉपर सल्फेट साल्ट, कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल्स को हम लेंगे और उसको वाटर में डालकर स्टीयर करेंगे धीरे धीरे, और ब्लू कलर का सोल्यूशन हमें मिलता है, दैट इज कॉल्ड कॉपर सल्फेट सोल्यूशन। तो आप यहां पर देख पा रहे होंगे कि दिस सोल्यूशन इज डार्कर, दिस इज डार्कर देन दिस, ओके, इससे ज्यादा डार्क दिख रहा होगा आपको। तो यहां पर क्या है कि लॉट्स ऑफ सोल्यूट्स आर देयर, ब्लू कलर की बॉल्स आपको ज्यादा दिख रही है, ठीक है, कॉपर सल्फेट के जो क्वांटिटी है वो ज्यादा दिख रही है। सो दिस इज द सोल्यूट पार्टिकल्स एंड दिस इज द सॉल्वेंट पार्टिकल, सो वी कैन से दैट दिस इज द कंसेंट्रेटेड सोल्यूशन। एंड ऑन द अदर हैंड व्हाट वी कैन सी हियर, सेकंड पार्ट में हम क्या देख पा रहे हैं, दिस इज द सेकंड फिगर, दिस इज द फर्स्ट फिगर। सेकंड फिगर में आप देख पा रहे होंगे स्मॉल अमाउंट ऑफ सोल्यूट इज इन अ लार्ज अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट। तो यहां पर सॉल्वेंट यानी कि जो ब्लू बॉल्स हैं उनकी क्वांटिटी ज्यादा है एज कंपेयर टू ब्लू बॉल्स, तो दिस इज कॉल्ड डाइल्यूट सोल्यूशन। ओके, सो इन द केस वेयर सोल्यूट क्वांटिटी इज लेस देन सॉल्वेंट क्वांटिटी, ऑन दैट केस विल से दैट दिस इज द डाइल्यूट सोल्यूशन। एंड अगर इसका जस्ट अपोजिट हो जाता है, ऑन दैट केस विल से दैट दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ कंसेंट्रेटेड सोल्यूशन। सो विद द हेल्प ऑफ दिस आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि कंसेंट्रेटेड सोल्यूशन क्या होते हैं और डाइल्यूट सोल्यूशन क्या होते हैं। सो विद द हेल्प ऑफ कंसेंट्रेशन वी कैन आइडेंटिफाई द सैचुरेशन प्रॉपर्टी। सो बेसिकली देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ सोल्यूशन, सैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड एंड सुपर सैचुरेटेड। तो तीन तरीके के हमारे सोल्यूशन होते हैं, सैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड एंड सुपर सैचुरेटेड। सो दिस इज अबाउट टुडेज सेशन, थैंक यू।